मैग्नेटियन टीम की तरफ से आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे कॉमन कोल्ड, सर्दी जुकाम। जैसा कि आप देख रहे हैं कि मौसम चेंज हो रहा है और लोग बीमार पड़ रहे हैं, लोगों की नाकें बंद हो जा रही हैं, स्नीजिंग हो रहा है, कफ है, कोल्ड है, ऐसी सारी चीज़ें हो रही हैं। तो चलिए आज हम देखते हैं इनका सर्दी जुकाम, कॉमन कोल्ड, इन सब का कैसे इलाज करें, नेचुरल वे में बिना दवाइयों का सहारा लिए कैसे ठीक हो जाए, इन बातों पर चर्चा करते हैं। तो चलिए कुछ पॉइंट्स हैं जिनसे कि तुरंत अगर आपकी ए वाली नाक बंद है तो यहाँ पे पॉइंट दबाएंगे जिसका नाम है LI1। लेकिन अगर ए वाली नाक जाम हुई, आपकी ए ब्लॉकेज है इस नाक में, तो इस बिंदु पर यहाँ पे दबाएंगे जोर जोर से, और तब तक दबाएंगे और डीप ब्रीथ करेंगे, दबाएंगे और डीप ब्रीथ करेंगे। आप देखेंगे कि तुरंत आपकी नाक खुल जाएगी। लेकिन अगर ए नाक बंद है तो फिंगर बदल जाएगा, तो फिर इस पॉइंट पे प्रेशर देना होगा आपको। सेम फिंगर तो सेम है, बट इस हाथ का अगर ए वाली नोज ब्लॉक है तो यहाँ पर ए वाली नोज ब्लॉक है तो इस फिंगर के यहाँ पर, ठीक है। तो दोस्तों इससे आपका नोज बिल्कुल खुल जाएगा, ठीक है। और एक तो ये पहला टिप्स हो गया। दूसरा, सारे टिप पे ये जो पॉइंट्स हैं, फिंगर के सारे टिप्स हैं, इन टिप्स पे दबाव देना होगा हमें, सारे टिप्स पर। तो टिप्स पे साइनस की प्रॉब्लम, जिनको है ना भारी भारी लगता है, यहाँ पे भारी है, ये सारा कम होने लग जाएगा। बहुत ज़्यादा कुछ जाम है तो आप स्टीम भी ले सकते हो, स्टीम ले सकते हो, उससे भी अच्छा लगेगा। दूसरा एक पॉइंट है LI4, और फिर एक LU7 ऐसे करने पे यहाँ जो आता है ये पॉइंट, ठीक है। तो इस बिंदु पर दबाव दें, ये इस बिंदु पर दबाव दें, 2 फिंगर अबव ऑफ द इंस्ट्रूमेंट, ठीक है। यहाँ पे आप दबाव दें इस बिंदु पर थोड़ी देर तक, 1 से 3 मिनट तक मैक्सिमम आपको दबाना है। इसके बाद फिर हमारा अगला पॉइंट आता है जो कि कलाई से 5 कन ऊपर होता है, तो ये 3 हो गया, और मतलब 7 फिंगर, तो यहाँ पे थोड़ा और ऊपर, ठीक है। इस बिंदु पर दबाव देंगे, और एक बिंदु यहाँ से 4 और 7 फिंगर नीचे, तो 4 फिंगर हो गया, और अगेन 3 फिंगर, तो यहाँ 7 फिंगर यहाँ नीचे, इन बिंदु पर दबाव देना है आपको, ठीक है। और दोनों इन पॉइंटों पे इस तरह से देखेंगे आपकी जो लंग्स की जो सांस लेने की प्रॉब्लम थी, बहुत इजी वे में फिर आप ब्रीथ कर पाएंगे। दोनों तरफ लेना ऐसे, इस तरह से करना है। अगला पॉइंट यहाँ पे ऐसे करेंगे, और यहाँ पे, और आप हीट भी दे सकते हैं ऐसे। हमारा एक हर्ब होता है, चाइनीज हर्ब, जो कि कॉमन कोल्ड, सर्दी जुकाम, खांसी, फीवर, इस सब में बहुत, इवन हम फीवर में भी इसको देते हैं। तो इसको बर्न करेंगे, और यहाँ की इस बिंदु पर अच्छे से, और यहाँ से लेके ऊपर तक इस बिंदु पर पूरा, और फिर उसके बाद एक इस बिंदु पर, और यहाँ पे इन बिंदुओं पर हम इससे हीट देंगे थोड़ी देर तक, 1 मिनट, ज़्यादा देर तक नहीं देंगे। और जिनको ज़्यादा ही हमेशा लगा रहता है कि जाम हो जाती है ना नाक, ऐसा बहुत दिनों से सर्दी जुकाम बना रहता है, ऐसे लोग ये मैग्नेट्स का उपयोग करें। ये गले में इस तरह से रखना है, थोड़ी देर लगा के 10 मिनट सो जाना है इस तरह से गले में। लेकिन नाक बहुत बंद है, वो यहाँ पे 10 मिनट रख लें, ऐसे सो जाएं, ठीक है। तो नाक उनकी ओपन हो जाएगी काफ़ी, और सांस लेने में भी तकलीफ जो हो रही है, या कंजेशन है, कुछ चेस्ट में भारी भारीपन लगता है, ये सारा कम हो जाए। चेस्ट जिनका बहुत भारी भारी लगता है वो 3 फिंगर सेंटर में भी दबा सकते हैं, कंजेशन है चेस्ट का, तो ये सारा कम हो जाएगा 3 फिंगर ऊपर यहाँ से, ठीक है। वो तो सारे जो पॉइंट हमने बताए, कॉमन कोल्ड, सर्दी जुकाम, इन सारे में बहुत अच्छा काम करता है। पानी, गर्म पानी पिए आप बॉयल करके, बहुत ज़्यादा है तो सूंठ का पाउडर, ठीक है, सूंठ पाउडर, और थोड़ा सा सीतोपलाद चूर्ण का पाउडर, और उसमें शहद मिक्स करके ऐसे पेस्ट बना के सुबह खाली पेट लें थोड़े दिन तक, तो पुरानी से पुरानी जो सर्दी है, खांसी है, इसमें काफ़ी निजात पा पाएंगे आप। चाहिए तो थोड़ा सा उसमें 2 दाना काली मिर्च भी उसमें डाल दें, तो काली मिर्च थोड़ा सा सूंठ पाउडर, और थोड़ा सा सीतोपलाद चूर्ण, और उसमें हनी मिलाएंगे, हनी के साथ ऐसे पेस्ट बना के आधे घंटे तक कुछ नहीं खाना है, ले लेना आपको। तो इससे आपको काफ़ी अच्छा फील होगा। और एक्यूप्रेशर के लिए जो मैंने बताया सारे टिप पे, वो सारा करते रहें, मैग्नेट लगाएं, और ठंडी चीज़ों से थोड़ा अवॉइड करें, जितने कोल्ड वाली चीज़ें हैं ऐसा वो सब थोड़ा बंद कर दें। पानी आप गर्म पानी ही पिए, बहुत ज़्यादा ऐसा चोकअप लग रहा है तो आप स्टीम ले सकते हैं, भाप ले सकते हैं। तो मैं आशा करता हूँ कि इस सब चीज़ों से बच पाएंगे आप। और क्योंकि मौसम भी ऐसा चल रहा है, बहुत बारिश, रेनी सीजन है, काफ़ी लोग बीमार पड़ रहे हैं सर्दी जुकाम और इन सब चीज़ों से। तो
इनसे आपकी इम्यूनिटी पावर भी बढ़ेगी, कि ताकि आपकी जो रोगों से लड़ने की शक्ति है, इम्यून पावर भी बूस्टअप होता है। तो ये सारा आप अपनाएं और अपने आप को स्वस्थ रखें, बस हमारा ये उद्देश्य है। और अगर आपको बहुत अच्छी जानकारी इन बिंदुओं के बारे में चाहिए तो मेरी एक्यूपंक्चर की बुक पढ़ें, इसमें सारे पॉइंटों के बारे में, काफ़ी पॉइंटों पे हमने चर्चा की है। तो इस बुक को पढ़ें आप, इसमें बहुत सारा जिक्र किया गया है और चार्ट है, प्रॉपर डायग्राम के साथ है। तो ये बुक भी आप पढ़ सकते हैं, आपको बहुत सारा नॉलेज मिलेगा। एक छोटी सी रिंग है, आप रिंग से सारे फिंगर में मसाज कर सकते हैं, इससे भी काफ़ी रिलैक्स होता है। ठीक है, तो और रात को भी गर्म पानी पिए चाहिए। तो जब रात को आप सो रहे हैं, ये तो हमने सुबह बताया, जो जो हनी और सूंठ, रात को सोते टाइम आप चाहिए तो आप थोड़ा सा अदरक को ऐसे तवे पे गर्म करके कच्चा ऐसे आप उसको खा सकते हैं, फिर सो जाना है। और बीच बीच में आपको ऐसे कुछ लग रहा है तो लौंग हमेशा मुंह में रखे रहें, और इससे आपको बहुत अच्छा लगेगा। स्नीजिंग भी कम रहेगा, लंग्स की कैपेसिटी बढ़ जाएगी, इम्यून पावर बूस्टअप होगा। अगर पानी बहुत नाक से आ रहा है, जाम है, ये सारी चीज़ें, सर्दी हो, जुकाम हो, कॉमन कोल्ड हो, साइनस हो, ये सारे में काम करेगा। तो आप इसको अपनाएं, अपने आप को स्वस्थ रखें, एलोपैथ दवाइयों से बचें। कम से कम दवाइयों का इस्तेमाल करना चाहिए, सर्दी जुकाम में तो खासकर दवाई अवॉइड ही करना चाहिए मेरे हिसाब से। तो मित्रों, आप इन चीज़ों को अपनाएं और स्वस्थ रखें। फिर मिलेंगे हम एक नए वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।